तो गैस इस बंदे को देख के मैं लिटरली हैरान रहा कि ये गैस हर तरह की आवाज़ निकालता है। तो गैस मैं आपको एक इसका वीडियो प्ले करके दिखा रहा, अगर आप लोग को अच्छा लगा ये वीडियो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है गैस। मैं प्ले करके दिखाता हूँ।